नमस्कार दोस्तों, आज की जो बात मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो ये है कि बोले हुए शब्द कभी वापस नहीं आते। एक बार की बात है, एक दोस्त ने अपने दोस्त को किसी गलत फहमी पर बहुत उल्टा सीधा बोल दिया। इतना उल्टा सीधा बोला कि दोस्त से बर्दाश्त नहीं हुआ, वो अपने घर चला गया और घर जाकर रोने लगा। उसके जाने के बाद जिस दोस्त ने गलत बोला था उसको असली बात का पता चला। जब पता चला तो उसे बहुत दुख हुआ। उसने अपने पापा से कहा, पापा मैंने अपने दोस्त को बहुत बुरा भला बोल दिया है, अब मैं ऐसा क्या करूं कि मेरे बोले हुए शब्द वापिस आ जाए और मैं अपने दोस्त को मना लूं। तब उस लड़के के पापा ने कहा, घर के बाहर जाओ और एक मुट्ठी मिट्टी भर ले आओ। लड़का भागा भागा गया और एक मुट्ठी भर कर मिट्टी ले आया। अब उसके पापा ने कहा, जाओ इस एक मुट्ठी मिट्टी को एक छेद के ऊपर रख दो। लड़के ने वैसा ही किया। लड़के ने मिट्टी को छेद के ऊपर रखा और अपने पापा से पूछा, पापा अब मैं क्या करूं? तब उसके पापा ने कहा कि अब कल जाकर तुम उस मिट्टी को वापस मेरे पास लेकर आना। लड़के ने कहा, ठीक है पापा। अगले दिन लड़का जब उस मिट्टी को वापस लेने गया तो वह देखता है कि रात को सारी मिट्टी हवा से उड़ गई, अब वहां कुछ नहीं बचा। लड़का अपने पापा के पास वापस आया और बोला, पापा वहां मिट्टी नहीं है, वहां से सब उड़ चुकी है, अब मैं उसे कैसे वापस लेकर आऊं? दरअसल उस लड़के के पापा ने अपने बेटे को सीख दी थी। उसके पापा ने कहा, बेटा तुमने मिट्टी वहां रखी थी, वो उड़ गई, अब तुम इसे वापस नहीं ला सकते। ऐसे ही तुमने अपने दोस्त को जो बुरे भले शब्द कहे हैं वो शब्द वापस नहीं आ सकते। उन शब्दों से तुम्हारे दोस्त को पीड़ा पहुंची है। हाँ, तुम एक चीज कर सकते हो कि अपने दोस्त के घर जाकर उससे माफी मांग सकते हो और उससे वादा कर सकते हो कि पूरी जिंदगी में दोबारा ऐसी गलती नहीं होगी, मैं दोबारा कभी तुम्हें ऐसी कोई तकलीफ नहीं पहुंचाऊंगा। अगर वो तुम पर भरोसा कर ले तो वो तुम्हें माफ कर सकता है। दोस्तों, इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि बोलने से पहले अपने शब्दों को तोल लेना चाहिए, क्योंकि मुंह से निकला शब्द और वाण से निकला तीर कभी वापस नहीं आता। दूसरों को दुख देने से अच्छा है कि आप सोच समझकर बोले, क्योंकि शब्द कभी वापस नहीं आते। दोस्तों, कहानी बहुत ही मोटिवेशनल है। अच्छे लगे तो दूसरों को जरूर शेयर कीजिएगा। अपना बहुत ध्यान रखें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, खुश रहें। धन्यवाद।